90 के दशक में अगर किसी ने सबसे ज्यादा फिल्में दी हैं तो वो है गोविंदा। उन्होंने डायरेक्टर डेविड धवन के साथ मिलकर सुपरहिट फिल्में दी हैं। लेकिन अब एक्टर को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। जी हां, बॉलीवुड एक्टर गोविंदा के पैर में गोली लग गई है। खबरों की माने तो घटना सुबह करीब 5 बजे की है। गोविंदा सुबह कोलकाता जाने के लिए निकल रहे थे, तभी ये हादसा हो गया। कहा जा रहा है कि वो अपनी लाइसेंसी रिवॉल्वर साफ कर रहे थे, तभी मिसफायर हो गया। अब एक्टर को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अभिनेता की हालत अभी स्थिर बताई जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक गोविंदा को आईसीयू में रखा गया है। कहा जा रहा है कि एक्टर कोलकाता जाने की तैयारी कर रहे थे और वो अपनी लाइसेंसी रिवॉल्वर को केस में रख रहे थे, तभी रिवॉल्वर उनके हाथ से छूट गई और गोली चल गई जो उनके पैर में लगी। डॉक्टर ने गोली निकाल दी है और उनकी हालत ठीक है, वो अभी अस्पताल में है। फिल्मी जगत के ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहें समय डिजिटल।